दोस्तों आज के समय में महिंद्रा थार ही एक ऐसी गाड़ी है जो ऑफरोडिंग के मामले में महंगे से महंगे गाड़ी को टक्कर दे सकती है। लेकिन क्या होगा अगर हम थार और BMW का ऑफरोडिंग टेस्ट करा दें? तो चलिए देखते हैं आज कौन जीतेगा। लेकिन उसे देखने से पहले थार लवर्स इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो दोस्तों पहले आती है थार की ऑफरोडिंग। अब आती है BMW की ऑफरोडिंग।